नमस्ते किसान साथियों, आशा करते हैं आप स्वस्थ होगे, मस्त होगे। आज 13 तारीख है। आज हम सुबह फूलगोभी लगाने के लिए अपने खेत की जुताई करा रहे हैं। एक राउंड जुताई होने के बाद हम इसमें मिट्टी वाली खाद, जिसे डीएपी बोला जाता है, इसको मिट्टी में देकर इसके बाद फिर एक बार और इसकी जुताई कराएंगे, ताकि खाद मिट्टी में अच्छे से मिक्स हो जाए। आगे की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।